अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू कुकिंग विद सोबिया। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे। मेरी रेसिपीज़ भी सबको पसंद आ रही होंगी। अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ये बिल्कुल फ्री है। आज मैं एक और बहुत ही मज़े की रेसिपी लेके आई हूँ, तो प्लीज़ मेरी वीडियो को पूरा देखिएगा और मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी। तो मैं बनाने जा रही हूँ पोटैटो स्नैक्स। बहुत ही इजी रेसिपी है, बच्चे बहुत लाइक करते हैं। तो चले हम पोटैटो स्नैक्स बनाना स्टार्ट करते हैं। पोटैटो स्नैक्स बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 2 आलू लिए थे और उन्हें मैंने बॉईल करके हल्का सा मैश कर लिया है। अब इसमें मैं मसाले ऐड करूँगी। 1/3 टीस्पून काली मिर्च का पाउडर ऐड करूँगी। 1/3 टीस्पून गरम मसाला ऐड कर रही हूँ। 1/2 टीस्पून नमक ऐड कर रही हूँ। 1/2 टीस्पून जीरा ऐड कर रही हूँ। 1/3 टीस्पून सूखा धनिया पाउडर ऐड कर रही हूँ। 1/3 टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर ऐड कर रही हूँ। अब मैं इसे अच्छे से मिक्स करूंगी हाथों से। हाथ मैंने अच्छे से वॉश किए हुए हैं। जैसा कि रमज़ान आ गया है, रमज़ान में इफ्तार में आप बनाए, बच्चे बहुत लाइक करेंगे। तो मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर ली है और यहाँ मैंने एक अंडा लिया है। अब मैं इसमें 2 टीस्पून मैदा ऐड करूंगी। और बिल्कुल थोड़ा सा नमक ऐड करूंगी और बिल्कुल थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर ऐड करूंगी। और अब मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूंगी। तो मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर ली है। स्नैक्स की कोटिंग के लिए मैंने यहाँ पे मैदा लिए है और ब्रेड क्रम्स लिए हैं, ये मैंने खुद रेडी किए हैं, और अंडा लिया है। तो अब मैं स्नैक्स रेडी करूंगी। तो ये देखिए, ये रेडी है। अब मैं इसे मैदा लगाऊंगी। अब मैं इसे अंडा लगाऊंगी। इसी तरह मैं बाकी सारे भी रेडी कर लूंगी। तो आप चाहें इन्हें ऐसे फ्रीज भी कर सकते हैं 2 वीक्स के लिए। अब मैं इन्हें फ्राई करूंगी। पोटैटो स्नैक्स फ्राई करने के लिए यहाँ मैंने ऑयल गर्म होने के लिए रखा है। तो ऑयल गर्म हो गया, मैं इन्हें फ्राई करूंगी। मैं इन्हें मीडियम फ्लेम पे फ्राई कर रही हूँ और मैं इनकी साइड चेंज करते हुए इन्हें लाइट गोल्डन कर लूंगी। तो ये फ्राई हो गया, मैं इन्हें निकाल लूंगी। तो बहुत ही मज़े के पोटैटो स्नैक्स हमारे रेडी हैं। बहुत ही इजी रेसिपी है, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, मेरी वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी आने वाली हर न्यू वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। मैं फिर मिलूँगी एक और रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।